सर्कल की टी शर्ट पहना हूँ मैं आज। ईट स्लीप गेम रिपीट। ओके चलो, वेलकम बैक टू द चैनल पीपल। माय नेम इज जॉनी, दिस इज टेकफेस। और आज हाउ टू बिल्ड अ कंप्यूटर सिस्टम एट द प्राइस ऑफ 70,000 रुपए से लेके 80,000 रुपए के प्राइस पॉइंट के बीच में, एट द टाइम ऑफ मिडिल ऑफ 2019, एक ऐसे टाइम पे जिस टाइम पे इंटेल के प्राइसेस डाउन हो चुके हैं, राइजन का 3rd जनरेशन रिलीज हो चुका है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली अमेजॉन के रेट्स काफ़ी क्लोज आ चुके हैं टू द रेट्स ऑफ दिल्ली। मतलब गजब का टाइम है। लेकिन ये सवाल का जवाब हम तब तक नहीं दे सकते जब तक कोई दूसरे सवाल का जवाब ना दे। दूसरा सवाल है कि कंप्यूटर बिल्ड ही क्यों करना है, मतलब क्यों बिल्ड कर रहे हो? आर यू डूइंग फॉर गेमिंग, डिस्क्रीट गेमिंग, या तुम कर रहे हो एडिटिंग स्लैश स्ट्रीमिंग स्लैश वर्कलोड के लिए? तो पहले डिसाइड करेंगे कि गेमिंग करनी है या एडिटिंग करनी है या स्ट्रीमिंग करनी है, उसके हिसाब से फिर कंप्यूटर के पार्ट्स को चूज करेंगे। अभी के लिए एक काम करते हैं, लेट अस जस्ट फोकस ऑन दैट पर्टिकुलर पीसी जिसको अपन ने पिछले वाले वीडियो के अंदर बनाया था। दैट वाज दी 75,000 रुपए का सिस्टम। शाउट आउट टू एंटिक सॉल्यूशंस इन भोपाल। एंड देख लेते हैं कि उसके अंदर क्या क्या पार्ट्स का इस्तेमाल हुआ। आफ्टर दैट अपन चेकआउट करेंगे कि उसके अंदर क्या क्या दिक्कतें थी, बिकॉज उस कंप्यूटर सिस्टम के अंदर दिक्कतें थी। एंड देन वी विल ऑल्सो सी कि उस दिक्कतों को कैसे हटाएं एंड कैसे बनाएं उस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के ऊपर एक बेटर गेमिंग मशीन या बेटर एडिटिंग प्लस स्ट्रीमिंग मशीन। ठीक है, तो अभी हम चालू करते हैं उस पर्टिकुलर कंप्यूटर सिस्टम के स्पेसिफिकेशन से। पहली चीज जो उस बिल्ड में लगी थी वो था उसका प्रोसेसर। दैट वाज द राइजन का 3rd जनरेशन वाला राइजन का R5 3600। ये एक 6 कोर वाला 12 थ्रेड्स वाला सीपीयू है। इसके अंदर जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो है 3.6 की, जो इसका बूस्ट फ्रीक्वेंसी है वो है 4.2 गीगाहर्ट्ज की। काफ़ी बढ़िया सीपीयू है फॉर डूइंग एडिटिंग एंड गेमिंग एंड ऑल्सो लिटिल बिट ऑफ स्ट्रीमिंग। सो चीज़ें काफ़ी हो जाती हैं इसके अंदर। इसकी वैल्यू है 17,200 रुपए। ऑल्सो इनसाइड द बॉक्स यू गेट दिस पर्टिकुलर स्टॉक कूलर जो कि कर सकता है उस सीपीयू को ओवरक्लॉक एट अप टू 4 गीगाहर्ट्ज, व्हिच इज अ ग्रेट थिंग। सो 17,200 रुपीज़ के ऊपर आई वुड से कि डेफिनेटली ये चीज़ जो है रिकमेंडेड है। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट जो कि था एक मदरबोर्ड। तो इन्होंने इस्तेमाल करा MSI की साइड से MSI का B450 टॉमाहॉक मदरबोर्ड। उसके अंदर 4 रैम स्लॉट्स थे। वो एक RGB रेडी मदरबोर्ड है। उसके अंदर एक टाइप C का पोर्ट है। उसके अंदर एक M.2 का स्लॉट भी है। देखा जाए तो मदरबोर्ड के अंदर सारे बेल्स एंड विसल्स हैं। फॉर एनीवन हु वांट्स टू बाय ए राइजन का R3 या राइजन का R5, उस बंदे के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मदरबोर्ड है ये। एंड द क्वेश्चन इज, डू आई रिकमेंड इट? द आंसर इज नो, I do not recommend it because उसकी प्राइसिंग है 10,000 रुपीज़। I would say कि इन्वेस्ट इन अ मदरबोर्ड अराउंड B450 का, लेकिन एट द प्राइस ऑफ अराउंड 7,000 रुपये, बिकॉज यहाँ पर तुम पैसे सेव कर पाओगे एंड यही एग्जैक्ट सेम पैसे हैं जो कि तुम इन्वेस्टमेंट कर पाओगे अपने लिए एक बेटर ग्राफिक कार्ड लेने की तरफ। तो वो बात है, इसलिए नॉट रिकमेंडेड। अदरवाइज मदरबोर्ड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। थर्ड थिंग की तरफ चलते हैं जो कि ऑफकोर्स था रैम। एंड इन्होंने चूज़ करा था सिंगल स्टिक ऑफ 16 GB। यस, I would not recommend anyone to get single stick for your computer system। अगर तुमको कंप्यूटर के लिए रैम लेनी है तो get those RAM in a dual channel, यानी कि in a pair, यानी कि 1+1 यानी कि 2। तो 2 रैम स्टिक्स लो। अगर तुमको 16 GB चाहिए तो गेट 8 GB + 8 GB। अगर तुमको 8 GB चाहिए तो गेट 4 GB + 4 GB। एंड द मॉडल विच दे चोज वॉज द Corsair Vengeance LPX मॉडल, जो कि मैं रिकमेंड करता हूँ डेफिनेटली। लेकिन हो सके तो अपने लिए एक डुअल चैनल की रैम ही लो, बिकॉज सिंगल चैनल इज नॉट एट ऑल गोना गिव यू दैट मैनी बेनिफिट्स व्हाट अ डुअल चैनल कैन डू फॉर यू। ठीक है, तो अपन उस बारे में कभी बाद में डिस्कस कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए लॉजिक क्लियर रखो एंड गेट योर सेल्फ 2 रैम स्टिक्स। बात खाता हूँ। जो फोर्थ चीज़ थी वो थी एक पावर सप्लाई यूनिट। एंड द वन विच दे चोज वॉज फ्रॉम द साइड ऑफ सर्कल। सर्कल की साइड से 700 वाट का 4,500 रुपये का, लेकिन कंप्लीटली मॉड्यूलर पावर सप्लाई यूनिट, विच इज़ अ गुड थिंग टू हैव। एंड क्योंकि एक इंडियन ब्रांड है ये, तो इसलिए तुम में से कोई भी इसके बारे में कुछ नहीं बोलेगा, बिकॉज इस चीज के ऊपर नहीं बोलेगा, बिकॉज इंडियन ब्रांड को सपोर्ट करो, इट इज इंपॉर्टेंट सपोर्ट। हालांकि जो सिस्टम बिल्ड किया था उसके लिए 600 वाट विल बी जस्ट फाइन। मैक्सिमम से मैक्सिमम आई वुड हैव गॉन फॉर 650 वाट, लेकिन अब सीन कुछ ऐसे हैं। सो आई वाज़न्ट फीलिंग वेल, जिस वजह से मैंने वीडियो नहीं बनाया। सो राइट नाउ इतना अच्छा नहीं हो, लेकिन अपन काम कर चला सकते हैं इस चीज़ से। तो हुआ ये कि इस कंप्यूटर के अंदर अभी 3 पार्ट रह गए हैं। एक है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट इन्होंने चूज़ करा वो था एक सर्कल की साइड का कैबिनेट। इसके अंदर फ्रंट में 3 रेड कलर के फैंस थे। द प्रॉब्लम इन दिस कैबिनेट वॉज कि इसके अंदर फ्रंट में कोई होल्स नहीं थे टू इनटेक द एयर। सो अगर किसी कैबिनेट के अंदर वेंटिलेशन ही नहीं है तो अंदर के जो कंप्यूटर पार्ट्स हैं वो सफोकेट होंगे, जिस वजह से हीट जो है वो बढ़ती जाएगी एंड दिस विल degrade the quality of frame rates or even the temperatures inside the cabinet। तो that's why अगर कंप्यूटर खरीद रहे हो तो कैबिनेट के अंदर ध्यान देना जरूरी है, बिकॉज कैबिनेट के अंदर वेंटिलेशन इज अ वेरी मस्ट थिंग। सेकंड चीज़ उन्होंने चूज़ करी वो थी सॉलिड स्टेट ड्राइव।
दे डिडंट गो फॉर दी हार्ड ड्राइव बिकॉज बंदे के पास पहले से हार्ड ड्राइव थी, तो उसने बोला कि आप सिर्फ सॉलिड स्टेट ड्राइव खरीद दो। सो एंटी सोल्यूशन वाले भैया ने खरीदा उनके लिए एक 240 GB की सॉलिड स्टेट ड्राइव फ्रॉम द साइड ऑफ किंगस्टन, एंड इट्स फाइन, इसमें कोई बुराई नहीं है। द लास्ट थिंग विच वॉज दी ग्राफिक कार्ड, तो ग्राफिक कार्ड जो उन्होंने चूज़ करा वो था एक 2060 दी RTX 2060 फ्रॉम एनवीडिया। जो पर्टिकुलर मॉडल इन्होंने चूज़ करा वो था जोटैक की साइड का जोटैक एम्प एडिशन। ये पड़ा इनको 30,000 रुपये का, एंड आई वुड से कि 30,000 रुपये के अंदर ये काफ़ी बढ़िया ग्राफिक कार्ड है, इसमें कोई बुराई नहीं है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज़ टू मैंशन हियर कि यहाँ पर अगर वो लोग ग्राफिक कार्ड के अंदर ज़्यादा पैसा लगाना चाहते तो वो आसानी से अपने मदरबोर्ड के अंदर पैसे कम कर सकते थे, विच वुड हैव गॉटन देम दी बेटर 2060 सुपर कार्ड, एंड मे बी इवन बाय इन्वेस्टिंग अ लिटिल बिट मे बी दी रेडियन का 5700 XT, काफ़ी बढ़िया GPU है वो भी। सो यू नो अगर वो चाहते तो ग्राफिक कार्ड बेटर खरीद सकते थे, लेकिन उनको मदरबोर्ड के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता, विच वॉज अ कम्प्लीटली फाइन decision. I would have gone for that thing for sure. Okay, अभी के लिए let's have a look at the conclusion of this video. मेन बात यह है यहाँ पर कि कुछ 5 चीज़ें ऐसी हैं जो कि ध्यान देने लायक है। पहला है CPU के चॉइसेस, उसके अंदर आएगा 9400F फ्रॉम द साइड ऑफ इंटेल, एंड राइजन की साइड से है 3600। दोनों ही CPU अपने आप के अंदर बहुत ही अमेजिंग वैल्यू फॉर मनी CPUs हैं। अगर तुमको एडिटिंग करनी है तो दोनों CPU करवा देंगे, बहुत अच्छे से करवा देंगे। अगर तुमको गेमिंग करनी है तो दोनों CPUs करवा देंगे, बहुत अच्छे से करवा देंगे। दोनों के अंदर कोई बुराई नहीं है। आई कैन रिकमेंड बोथ ऑफ देम एट देयर प्राइस वैल्यूज़। 9400F की वैल्यू है 12,000 रुपये की, जबकि 3600 की प्राइसिंग है 17,500 रुपये के आसपास की, ठीक है। वहीं पर इन दोनों के मदरबोर्ड्स आते हैं नियर 6.5 के आसपास के। नॉर्मल मदरबोर्ड की बात कर रहा हूँ, चाहने को तो तुम 12 के भी खरीद सकते हो, चाहने को तो तुम 30 के भी खरीद सकते हो, तो वो अलग बात है। एंड उसके अलावा ग्राफिक कार्ड के अगर बारे में बात करें तो 3 ग्राफिक कार्ड टॉप पर आते हैं। द बेस्ट पॉसिबल ग्राफिक कार्ड एट द वैल्यू ऑफ 80,000 रुपीज़ से लेके 60,000 रुपीज़ के PC के बजट के बीच में द बेस्ट GPU वुड बी दी 5700 XT फ्रॉम रेडियन AMD, एंड जो सेकंड नंबर पे आता है वो है 2060 सुपर, जो थर्ड नंबर पे बेस्ट आता है वो है 2060। तो ये 3 GPUs हैं। अगर तुम्हारा बजट अच्छा है देन गो फॉर दी 5700 XT, नहीं तो 2060 सुपर अच्छा है, एंड देन 2060 भी अच्छा ग्राफिक कार्ड है। तो इन तीनों के पास जाओ। एंड अगर तुमको लगता है कि तुम 3600 के पास जा रहे हो, तुम्हारा बजट कम पड़ रहा है एंड तुमको 1660 Ti लेना पड़ रहा है, सो आई वुड से कि वो 1660 Ti ना लेके तुम इंटेल के पास जाओ, गेट दी 9400F एंड गेट दी 2060, समझे। तो तुमको उसके अंदर गेमिंग के अंदर तुमको बेटर FPS मिल जाएंगे, एंड इट्स जस्ट अ होल लीप फर्दर। बहुत मेजर डिफरेंस आएगा इन गेमिंग, सो दैट इज व्हाट आई वुड से राइट नाउ। अगर इंस्टाग्राम पे हो देन प्लीज़ फॉलो मी ऑन माई इंस्टाग्राम हैंडल, जो कि है टेकफेस ऑफिशियल। यहाँ पर हम हर चीज़ के बारे में बात करते हैं, ऑल अबाउट लैपटॉप्स, डेस्कटॉप्स, cooling solutions, you know, fixing things, DIY shit, all those things like that. So I'm gonna meet you in that particular TechFace official Instagram पे, DM करो, we'll hang out over there. And अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं in the next one। कोई और डाउट हो तो प्लीज़ comment down below, I'll be happy to reply to you guys। थोड़ी सी अपनी तबीयत नासाज चल रही है अभी, so इस वजह से मैं वीडियो डाल नहीं पाया था। बाकी करते हैं, ठीक है। It's all good, it's all fine। Take care of yourself, I'll also take care of myself। मिलते हैं इन द नेक्स्ट वन। टिल देन पीस, आदियोस अमीगोस, बाय बाय। मेरा मतलब अहम ब्रह्मास्मि। आपने बहुत सारा लगा दिया है, वो 2-3 बार के लिए होता है।